पुरानी यादें ताजा करेंगे जब शो बनाने वाले चूतिया थे और हम भी। तो आओ यार शुरू करते हैं बिना किसी डेडिकेशन के। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। तो नहीं होता है। अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
वाह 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 वाह। रहा नहीं जा रहा, तड़प ही ऐसी है ना।